नमस्ते। मैं हूं कार्तिकेय खेत्रपाल और आप सुन रहे हैं खुले आसमान में कविता। यहां हम सुनेंगे कविताएं पेड़ों, पक्षियों, तितलियों, बादलों, नदियों, पहाड़ों और जंगलों पर, इस उम्मीद में कि हम प्रकृति और कविता दोनों से दोबारा दोस्ती कर सकें। भवानी प्रसाद मिश्र की कविता सतपुड़ा के जंगल। सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। झाड़ ऊंचे और नीचे चुप खड़े हैं आंख भींचे। घास चुप है, कास चुप है, मूक शाल पलाश चुप है। बन सके तो धंसो इनमें, धंस न पाती हवा जिनमें। सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। सड़े पत्ते, गले पत्ते, हरे पत्ते, जले पत्ते, वन्य पथ को ढक रहे से पंख दल में पले पत्ते। चलो इन पर चल सको तो, दलो इनको दल सको तो, ये घिनौने घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। अटपटी उलझी लताएं डालियों को खींच खाएं। पैरों को पकड़े अचानक, प्राण को कस लें कपाएं। सांप सी काली लताएं, बला की पाली लताएं, लताओं के बने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। मकड़ियों के जाल मुंह पर और सिर के बाल मुंह पर, मच्छरों के दंश वाले दाग काले लाल मुंह पर। वात झंझा वहन करते, चलो इतना सहन करते, कष्ट से ये सने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। अजगरों से भरे जंगल, अगम गति से परे जंगल, सात सात पहाड़ वाले, बड़े छोटे झाड़ वाले, शेर वाले, बाघ वाले, गरज और दहाड़ वाले, कंप से कनकने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। इन वनों के खूब भीतर चार मुर्गे चार तीतर, पाल कर निश्चिंत बैठे, विजन वन के बीच बैठे। झोंपड़ी पर फूस डाले, गोंड तगड़े और काले, जबकि होली पास आती, सरसराती घास गाती, और महुए से लपकती मत करती बास आती। गूंज उठते ढोल इनके, गीत इनके, बोल इनके, सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। जागते अंगड़ाइयों में, खोह खड्डों खाइयों में, घास पागल, कास पागल, शाल और पलाश पागल, लता पागल, वात पागल, डाल पागल, पात पागल, मत मुर्गे और तीतर, इन वनों के खूब भीतर। क्षितिज तक फैला हुआ सा, मृत्यु तक मैला हुआ सा, क्षुब्ध काली लहर वाला, मथित उत्थित जहर वाला, मेरु वाला, शेष वाला, शंभु और सुरेश वाला। एक सागर जानते हो, उसे कैसा मानते हो, ठीक वैसे घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊंघते अनमने जंगल। धसो इनमें डर नहीं है, मौत का यह घर नहीं है। उतर कर बहते अनेकों, कल कथा कहते अनेकों, नदी निर्झर और नाले, इन वनों ने गोद पाले। लाख पंछी, 100 हिरंदल, चांद के कितने किरंदल, झूमते बन फूल फलियां, खिल रही अज्ञात कलियां। हरित दूर्वा रक्त किसलय, पूत पावन पूर्ण रसमय, सतपुड़ा के घने जंगल, लताओं के बने जंगल।
अगर मैं आपसे कहूँ कि दिल्ली जैसे विशाल महानगर के बीचों बीच एक घना जंगल है जिसमें बहुत सी झीलें हैं, तरह तरह के पक्षी हैं, जंगली सियार और नीलगाय आज भी आज़ाद घूमते हैं और पेड़ पौधों की सैकड़ों प्रजातियां फलती फूलती हैं, तो क्या आप मेरी बात का यकीन करेंगे? शायद मैं भी ना करता अगर मैं खुद कभी संजय वन ना गया होता। कुछ साल पहले जब मैं पहली बार वहां गया तो मुझे एक अनोखा अनुभव हुआ। वन में प्रवेश करते ही मैंने महसूस किया कि वहां का तापमान बाहर के तापमान से कम 2 या 3 डिग्री कम है। हवा में एक सरसराहट है और आप अपनी त्वचा पर उसके ठंडे स्पर्श को महसूस कर पा रहे हैं। चिड़ियों की चहचहाहट ने गाड़ियों की आवाज को कहीं पीछे छोड़ दिया है। तेज धूप में भी आपकी आंखें चौंधियाती नहीं हैं, क्योंकि आप जहां भी जाते हैं पेड़ों का एक शामियाना हमेशा आपके साथ चलता है। कहीं ठहर कर जब आप एक लंबी सांस भरते हैं तो आपका गला किसी दूषित खराश को चखने के बजाय एक ताजगी महसूस करता है। यानी शहर ने आपकी पांचों इंद्रियों पर जो गहरी परतें डाल रखी थीं वो एक एक करके उतरने लगती हैं और आप अचानक अपने आप को बहुत हल्का महसूस करने लगते हैं। यहाँ आने पर शायद ऐसा इसलिए महसूस होता है क्योंकि मनुष्य का वन में आना उसके घर लौटाने के बराबर है। आज भले ही वह अपने आप को शहरी मानने लगा है और जंगलों को भय और संदेह की नज़र से देखता है, लेकिन भवानी प्रसाद मिश्र की कविता के गोंड वनवासियों की तरह उसने अपने इतिहास का एक लंबा समय जंगलों में बिताया है और यह स्मृति उसके अंदर अभी भी जिंदा है, ठीक वैसे जैसे दिल्ली में आज भी एक संजय वन जिंदा है। चलिए एक बार फिर सुनते हैं भवानी प्रसाद मिश्र की कविता सतपुड़ा के जंगल। सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। झाड़ ऊंचे और नीचे चुप खड़े हैं आंख भींचे। घास चुप है, कास चुप है, मूक शाल पलाश चुप है। बन सके तो धसो इनमें, धस न पाती हवा जिनमें। सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। सड़े पत्ते, गले पत्ते, हरे पत्ते, जले पत्ते, वन्य पथ को ढक रहे से पंख दल में पले पत्ते। चलो इन पर चल सको तो, दलो इनको दल सको तो। ये घिनौने घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। अटपटी उलझी लताएं डालियों को खींच खाएं। पैरों को पकड़ें अचानक, प्राण को कस लें कपाएं। सांप सी काली लताएं, बला की पाली लताएं, लताओं के बने जंगल। नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। मकड़ियों के जाल मुंह पर और सिर के बाल मुंह पर। मच्छरों के दंश वाले दाग काले लाल मुंह पर। वात झंझा वहन करते, चलो इतना सहन करते। कष्ट से ये सने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। अजगरों से भरे जंगल, अगम गति से परे जंगल। साथ साथ पहाड़ वाले, बड़े छोटे झाड़ वाले। शेर वाले, बाघ वाले, गरज और दहाड़ वाले। कंप से कनकने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। इन वनों के खूब भीतर 4 मुर्गे 4 तीतर
पाल कर निश्चिंत बैठे, विजन वन के बीच बैठे, झोंपड़ी पर फूस डाले, गोंड तगड़े और काले। जबकि होली पास आती, सरसराती घास गाती, और महुए से लपकती मत करती बास आती। गूंज उठते ढोल इनके, गीत इनके, बोल इनके, सतपुड़ा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। जागते अंगड़ाइयों में, खोह खड्डों खाइयों में, घास पागल, कास पागल, शाल और पलाश पागल, लता पागल, वात पागल, डाल पागल, पात पागल, मत मुर्गे और तीतर, इन वनों के खूब भीतर। क्षितिज तक फैला हुआ सा, मृत्यु तक मैला हुआ सा, क्षुब्ध काली लहर वाला, मथित उत्थित जहर वाला, मेरु वाला, शेष वाला, शंभु और सुरेश वाला, एक सागर जानते हो, उसे कैसा मानते हो, ठीक वैसे घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। धसो इनमें डर नहीं है, मौत का यह घर नहीं है, उतर कर बहते अनेकों, कल कथा कहते अनेकों, नदी निर्झर और नाले, इन वनों ने गोद पाले। लाख पंछी, 100 हिरंदल, चांद के कितने किरंदल, झूमते बन फूल फलियां, खिल रही अज्ञात कलियां, हरित दूरवा रक्त किसलय, पूत पावन पूर्ण रसमय, सतपुड़ा के घने जंगल, लताओं के बने जंगल। तो जाइए, आप भी अपने शहर में खोए हुए जंगल और अपने अंदर खोए हुए वनवासी का पता लगाइए। वो आपको अभी भी कहीं ना कहीं जरूर मिल जाएगा। ऐसी और भी कविताएं सुनने के लिए सब्सक्राइब करें और सुनते रहें खुले आसमान में कविता। खुले आसमान में कविता स्पॉटिफाई और एप्पल पॉडकास्ट जैसे सभी पॉडकास्ट चैनल्स पर उपलब्ध है।